अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल चाल है। उम्मीद करती हूँ आप सब होंगे ठीक ठाक। तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ नज़ला ज़ुकाम और खांसी के लिए हम कौन सा सिरप बच्चों को देंगे जो बच्चों के लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट है वो, क्योंकि अभी मैं देने वाली हूँ तो मैंने कहा मैं आपके साथ शेयर कर लूँ। तो आइए मैं आपको दिखाती हूँ। नो, ये देखें, जूनियर क्या लिखा हुआ है। जूनियर क्या हुआ?